आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा कि किस तरह आप 2 किलो सर्फ को पूरे 5 माह तक यूज कर सकती हैं। ऐसा खुफिया राज बताने जा रही हूँ। यूट्यूब की दुनिया में पहली बार आप लोगों ने वीडियो को फुल वॉच करना है। आज इतनी मनी सेविंग टाइम सेविंग टिप आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तवे को किस तरह हम बगैर गैस जाया किए बगैर इसको साफ कर सकते हैं मिनटों सेकंडों में। अगर आपकी सवैयां भी जुट जाती हैं जब आप पकाते हैं तो बच्चे शौक से नहीं खाते। तो आज की वीडियो आपके लिए, आप लोगों ने वीडियो को फुल वॉच करना है। अगर प्याज काटते वक्त आपकी आंखों में भी आंसू आ जाते हैं तो आज ऐसी ट्रिक बताऊंगी कभी आपकी आंखों में आंसू नहीं आएंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब? आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूं। तो करते हैं जी टिप नंबर 1 का आगाज। टिप नंबर 1 मेरी इस तरह के डब्बे को लेकर, जैसा कि प्लास्टिक के डब्बे में एक मखसूस सी हमक सी आती है, स्मेल सी आ रही होती है। तो हम कोई भी चीज़ इसमें डालते हैं ना तो उसकी ये स्मेल पकड़ लेता है। प्लास्टिक का जो खास तौर पे डब्बा जो प्लास्टिक का होता है ना, वो अपनी एक हमक छोड़ देता है हर चीज़ में। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि ओवरनाइट के लिए आपने 3 लौंग या 4 जितने भी आपके पास अवेलेबल हो आप इसके अंदर डाल के रख दें। यकीन करें इतनी कारगर मुझे टिप है, मैंने इसको खुद ट्राई किया तो मैंने कहा क्यों ना मैं अपनी फैमिली के साथ भी शेयर करूं। तो आपने इसको डाल के ओवरनाइट के लिए रख देना। ये डब्बे इतने कमाल के हैं, ये मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये मैंने ना 3 डब्बे बाय किए हैं जुमा बाजार से, और ये कितने के हैं आप लोगों के होश उड़ जाएंगे। ये सिर्फ 100 रुपीज़ के 3 डब्बे जो है ना वो मुझे मिले हैं, और मैं इतनी खुश थी। मैंने कहा क्यों ना मैं आप लोगों को साथ भी शेयर करूं। आप भी इस तरह बाजारों का विजिट किया करें, इतनी ज़बरदस्त चीज़ें मिलती हैं और इतनी समझ रहे फ्री में मिलती हैं। ये 3 डब्बे मैंने 100 रुपए में खरीदे हैं। तो अब चलते हैं जी अगली टिप की जानिब। ये टिप मेरी प्याजों से रिलेटेड। जब हम प्याज काटते हैं ना, यकीन करें ये एक ऐसी चीज़ है ना, पत्थर दिल को भी रुला देती है। जी हाँ, जिसने कभी रोया ना हो तो वो भी प्याज काटते वक्त रो लेते हैं। तो इसलिए मैं आज आप लोगों के साथ ऐसी टिप शेयर करूंगी कि अगर आपके आंखों में भी आंसू आ जाते हैं बिला वजह, कोई वजह भी नहीं होती, तो आप लोग क्या किया करें, जब भी आपने प्याज काटना हो ना तो आप थोड़ा सा अपने हथेली पर सरसों का ऑयल ले लिया करें और इस तरह छुरी के ऊपर लगा लिया करें। जब इस तरह आप ऑयल लगाएंगे ना, यकीन करें इससे 2 फायदे हो जाएंगे। एक तो आपकी आंखों में से आंसू नहीं आएंगे, और दूसरा जो है ना प्याज बहुत जल्दी कट जाएंगे। ये देखें आप लोगों के सामने है, जब ऑयल लगा होगा ना तो स्पीडो स्पीडो में जो है ना प्याज कटे जाएंगे। तो इस तरह से आपका घर भी सेफ रहेगा, क्योंकि जब हम प्याज काट रहे होते हैं ना तो सारे घर वाले ही से मुतासर हो रहे होते हैं, और हर कोई कह रहा होता है कि हमारी आंखों से आंसू आ गए हैं, प्याज दूर ले जाओ। तो ये कारआमद टिप जरूर आजमाइएगा। अब चलते हैं अगली टिप की जानिब। अगली टिप में मेरी बड़ी ही कारआमद है, आप लोगों के बड़ी काम आने वाली है। अक्सर औकात ऐसा होता है कि हमारे पास काफ़ी सारे रसाले होते हैं। यहाँ पर मुझे रसाले तो मिल नहीं रहे थे, मैंने कहीं उसको संभाल के रखा हो, तो मैंने कहा चल टिप ही शेयर करनी है आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। यहाँ पे मैंने अपने बेटे की बुक्स ले ली है। अगर आपके पास बुक्स ऐसे बुक्स हों जो आप डेली बेसिस पर पढ़ते हो और आपके पास जगह ना हो, तो आप इस तरह से ना उनको एक हैंगर में ऑर्गेनाइज करके रख दिया करें। यकीन करें इसको कहीं भी आप हैंग करेंगे ना अपने सामने आंखों के, तो आपको पता भी रहेगा कि मैंने ये चीज़ पढ़नी है, इसको मैंने रीड करना है। तो आप इसे आसानी से पढ़ भी सकेंगे और आपकी एक चीज़ जो है ना वो ऑर्गेनाइज भी रहेगी। तो है ना कमाल की टिप आप लोगों के लिए। अगर आपको मेरी ये टिप पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे। अब चलते हैं जी फटाफट से अगली टिप की जानिब। अगली टिप भी मेरी बड़ी ही कमाल की है। जैसा कि गर्मियाँ आ रही हैं और हम किचन में खड़े होकर जो है ना घंटों घंट क्या करेंगे, तवे को साफ नहीं करेंगे। मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी यूनिक टिप्स शेयर करने जा रही हूँ कि अगर आप गैस भी नहीं ज़ाया करना चाहती और ज़्यादा देर खड़ी भी नहीं रहना चाहती, तो आपने क्या करना है कि जब आपने रोटी वगैरह बनानी है तो फ़ौरन से छुरी पकड़ लेनी है और तवे के ऊपर फेरनी स्टार्ट कर देनी है। अगर आप रोटी नहीं बना रही, जैसा कि हम चावल बनाते हैं और तवा रख के ऊपर तो फिर हम दम वगैरह लगाते हैं ना, तो उस वक्त धीमी धीमी आंच से ना बड़ा ही तवा गर्म हो जाता है। तो आप उस वक्त अपने तवे को बिल्कुल नीट एंड क्लीन कर सकती हैं। ये देखें यहाँ पर जो है ना मैंने अभी रोटी बनाई थी, तो मैंने कहा कि क्यों ना साथ ही तवे को साफ कर दूँ और अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ भी मैं शेयर कर दूँ। अगर आप छुरी के साथ नहीं करना चाहते तो आप ग्लास भी ले सकते हैं। मैंने ग्लास के साथ तवा साफ करने की बहुत ही कारगर टिप्स शेयर की हुई हैं, आप मेरे चैनल पर जाके इसका विजिट कर सकते हैं। छुरी के साथ उतारा है मैंने सारा, इसका जो कालापन था उतार दिया। उसके बाद मैंने इस तरह से कुची लेके ना साबुन थोड़ा सा लगा के उसका ऊपर अच्छे से मैंने रब कर दिया और फिर मैंने इसको धो लिया। ये देखे कितनी जो है ना कालापन इसका जो है ना काला सी उतर रही है। तो अभी मैं इसकी जो है ना फाइनल रिजल्ट भी आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखे अभी तो मैंने इसको वॉश किया, ये देखे इतना ज़बरदस्त हो गया था। अब अगर हम डेली बेस पे भी ऐसा करते रहें तो गर्मी में हमें घंटों घंटे खड़ा होकर जो है ना हमें तवा साफ करने की ज़रूरत नहीं है। डेली बेस पे आप इस तरह कर लिया करें। ये देखे तवे की फाइनल लुक। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये टिप भी आप लोगों को बड़ी पसंद आई होगी। जब हम सेमियां बनाते हैं तो अक्सर क्या होता है कि सेमियां जो है ना हमसे इस तरह से जुड़ सी जाती हैं, जैसा उसका जो है ना हलवा सा ही बन जाता है। तो अगर आप लोगों के साथ भी ये मसला हो रहा है तो आप मेरी ये छोटी सी एक टिप को फॉलो कर लेंगे, यकीन करें कभी भी
आपकी सवैयां जो है ना वो जुड़ेंगी नहीं, हलवा नहीं बनेंगी। और यकीन करें आप अगर मेहमानों के सामने भी पेश करेंगी ना तो आपकी दाद देने पर मजबूर हो जाएंगे। आपने क्या करना है कि जब भी पानी इसमें डालना ना सवैयों में, तो इसमें आपने गर्म पानी डालना है, ठंडा पानी नहीं डालना। जब आप ये वाली ट्रिक यूज करेंगे, यकीन करें आपकी सेवियां कभी भी जुड़ेंगी नहीं और खिली खिली सी बनेंगी। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये टिप भी आपको बड़ी पसंद आएगी। अब चलते हैं अगली टिप की जानिब। अगली टिप मेरी आटे से रिलेटेड है। जैसा कि आजकल माशाल्लाह से रमजान चल रहा है और आज फर्स्ट रोजा है, और ऐसा होता है कि ना बाजू का तो शहरी में आंख नहीं खुलती। अगर आप भी काफी ज्यादा आटा गूंद के रख लेती हैं तो फूली हुई नरम रोटी बनाने का राज ये है कि आपने जब भी आटा गूंदना है तो उसमें थोड़ा सा आपने दूध मिला लेना है। दूध अगर आपके पास कम है तो अगर आप पैकेटों में दूध लेके आते हैं तो उसमें पैकेटों में दूध लगा होता है, तो आप पानी फेर के ना उसी से आटा गूंद लें। एक तो क्या होगा कि आपके पैकेट में दूध बाकी नहीं रहेगा, बेबरकती नहीं होगी। तो दूसरा जो है ना आपके आटा भी बहुत अच्छे से गूंद जाएगा। अगर आप थोड़ा सा दूध डाल के आटा गूंदेंगे, यकीन करें इतनी रोटियां फूली हुई बनेंगी। और जब आप इसको ऐसे करेंगे ना, गूंदेंगी, तो आपको खुद फील होगा कि एक बहुत नरम मुलायम सी चीज है जिसको हम इस तरह से गूंद रहे हैं। उसके बाद जब आपने आटा गूंद लिया, आपको दूसरा जो है ना अलहदा से घी लगाने की जरूरत नहीं है। आपने इस तरह से पैकेट पकड़ना है, पैकेट को इस तरह से ऊपर लगा देना है और उसी वक्त आपने प्रेस करने के बाद उठा देना है। इससे पैकेट भी साफ हो जाएगा और आपके आटे पर जो है ना घी भी लग जाएगा, आपको दोबारा से घी लगाने की जरूरत नहीं है। तो इसे हो गए ना हमारे दो फायदे। और उसके बाद आपने क्या करना है कि पानी से हाथ को भिगो के ना इस तरह सारे आटे के ऊपर लगा देना है। इसे आटे के ऊपर सिकरी नहीं आएगी, एक कालापन सा होता है वो नहीं आएगा। और उसके बाद आपने इस तरह के सिल्वर के बाउल में आपने इसको आटे को रखना है। और यकीन करें कभी भी आपका आटा खराब नहीं होगा, ऊपर सिकरी नहीं आएगी और रोटी भी फूली हुई बनेगी। तो आपने जब भी आटा गूंना इसमें दूध जरूर ऐड करना है। अब चलते हैं अगली टिप की जानिब। अगली टिप तो मेरी बड़ी ही कमाल की है। जितनी महंगाई हो चुकी है ना, हमें हर चीज़ को जो है ना वो सोच समझ के यूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी कि 2 किलो सिर्फ आप किस तरह से 5 माह तक इस्तेमाल कर सकती हैं। आपने क्या करना है कि 2 किलो जो है ना वो पैकेट वाली सर्फ ले लेनी है, और 2 किलो आपने जो इस तरह से हम घर पर बनाते हैं ना सर्फ, जिसमें काला तेल ऐड होता है। बाज हम यूट्यूब पर देखते हैं कि कपड़े धोते वक्त ना काले तेल की एक चम्मच डाल रही होती हैं कि ये चम्मच डालें और अपने कपड़ों जो है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा आप धो सकती हैं, इससे बहुत ज़्यादा झाग बनती है। तो हम क्यों ना सर्फ ही घर में ले आएँ और इस तरह से सर्फ बनाएं। और ये 2 किलो मैंने सर्फ लिया और घर में मैंने इसको रेडी किया। यकीन करें ये जो है ना फार्मूला आपका 5 माह तक, अगर आपकी फैमिली बड़ी है ना, मैंने अपनी फैमिली के मुताबिक बताया, आप अपनी फैमिली के मुताबिक इसको यूज़ कर सकती हैं। तो यहाँ पे मैंने 2 किलो सिर्फ खुली ली थी, वो मैंने बना ली है। और उसके बाद 2 किलो जो सर्फ है ना वो मैं इस तरह से पैकेट वाली लूँगी। कोई भी आप यूज़ करती हैं ना, वो आपने जो बनाएंगे ना सर्फ उसके अंदर इस तरह से ऐड कर दें। और इससे क्या होगा कि जो सर्फ हमने बाजारी दूसरी खुली ली है ना, इससे उसमें भी खुशबू आ जाएगी, उससे भी कपड़े खुशबूदार होंगे। और आपकी ये देखिए 4 किलो सर्फ है और ये 5 माह तक इजीली चल सकती है अगर आप कोई भी फार्मूला साथ ऐड करती हैं। तो अगर नहीं भी करती फिर भी आप छोटी फैमिली के लिए तो ये बड़ा ही ज़बरदस्त बेनिफिट है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरी आज की सारी टिप आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मुझे दें इजाज़त, दुआओं में याद रखना। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अपना और अपने प्यारों का खास ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।